कभी सोचा है ये हिचकी अचानक क्यों आने लगती है? कभी सोचा है इसके पीछे का विज्ञान क्या है? दरअसल हमारे फेफड़ों के नीचे एक मांसपेशी होती है जिसे डायफ्राम कहते हैं। जब ये डायफ्राम अचानक सिकुड़ता है तो हमारी सांस अचानक अंदर की ओर खींचती है और हमारे गले में मौजूद वोकल कॉर्ड्स यानी एपिग्लॉटिस अचानक बंद हो जाते हैं। इसी से हिक की आवाज आती है। इसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे तेज खाना या पीना, ज्यादा खाना या फिर बहुत मसालेदार खाना। घबराना नहीं। हिचकी रोकने के लिए आप अपनी सांस रोक सकते हैं, धीरे धीरे पानी पी सकते हैं या कुछ मीठा खा सकते हैं। तो अगली बार जब हिचकी आए तो विज्ञान याद रखना। ऐसी और जानकारी के लिए फॉलो करें।